नमस्कार, मैं हूँ कल्पना योग आचार्य। आज की टॉपिक है, अगर हम सर्दी जुकाम से पीड़ित होते हैं तो उससे राहत पाने की कौन सा सरल उपाय है जिसकी अभ्यास करें और हमें राहत मिले। उठते बैठते सोते समय हम ऐसा छोटे छोटे उपाय अपना सकते हैं। उस उपाय को अपनाने से सर्दी जुकाम से हमें राहत मिल सकते हैं। जैसे एक उपाय है, लेट कर बाया कारबोट लेट कर हम सर्दी जुकाम से राहत पा सकते हैं। पहली बात है, सर्दी जुकाम क्यों होती है। सर्दी जुकाम 5-6 कारणों से होता है। जैसे ऋतु परिवर्तन जब होती है, गरम गरम भोजन करने के बाद तुरंत ठंडा पानी पी लेने से होती है, ठंडा हवा के कारण होती है, ठंडा पानी के कारण होती है, धूल मिट्टी के कारण भी होती है। साथ साथ सर्दी जुकाम के साथ साथ छींक भी आने लगता है ना। और इसके होने से क्या होती है, बलगम ललाट पे, नासिका पर, फेफड़े पे बलगम भर जाता है, जिसके कारण सिर दर्द, आंखों से पानी आना, नासिका पैसेज बंद हो जाना, श्वास में तकलीफ होना। जब हम श्वास प्रश्वास लेते ज़्यादा बलगम अगर जम जाते हैं तो श्वास प्रश्वास में एक सरसराहट आवाज होना। तो शिव सर्वोदय नामक एक योग ग्रंथ है जिसमें ठंडा प्रकृति के बीमारी से बचने के अनेकों उपाय है। उनमें से एक उपाय है बाया कारबोट लेटना, जिसके लेटने से हमारे दाहिना नासिका में श्वास प्रश्वास की क्रिया होने लगता है, जिसे कहा जाता है सूर्यस्वर। तो सर्दी जुकाम है ठंडा प्रकृति का बीमारी, उसको काटने के लिए गर्म प्रकृति का उपाय होना चाहिए। तो जब हम बाया कारबोट लेटते हैं तो हमारे गर्म स्वर अर्थात सूर्य स्वर की उदय होती है, और इस स्वर की उदय होने से सर्दी जुकाम को शमन करते हैं। और नासिका पैसेज में जो श्वास प्रश्वास लेने में तकलीफ हो रहा था, उस तकलीफ को दूर करके दाहिना नासिका से लंबा गहरा श्वास प्रश्वास की क्रिया स्वतः चलने लगता है। और 5-7 दिन इस उपाय को अपनाने से पूरी तरीके से सर्दी जुकाम ठीक हो जाते हैं। दूसरा, बाया कारबोट लेटने से भी खाना भी आसानी से पच जाता है। भोजन करने के बाद आप बाया कारबोट लेटी है, उसमें जठर अग्नि प्रदीप्त होते हैं, अर्थात दाहिना नासिका चलने से, क्योंकि दाहिना नासिका सूर्य स्वर है इसीलिए उसको गर्म की प्रतीक माना गया है। तो जठर अग्नि प्रदीप्त होते हैं तो खाना पच जाता है। तो चलिए कैसे बाया कारबोट लेटना है। आप एक तकिया लीजिए, बारोल टॉवल ले लीजिए, अथवा नहीं है तो हाथ से भी तकिया बना सकते। तो आपको क्या करनी है, दोनों पैर पे इस प्रकार प्रसारित करनी है, धीरे से सिर को तकिया के ऊपर व टॉवल के ऊपर रखनी है, और इस प्रकार कारबोट लेकर, जिसमें दाहिना हाथ ऊपर होना चाहिए, कारबोट लेकर लेटना है। ठीक है। अगर आपको टॉवल नहीं लेना है व तकिया नहीं लेना है, हाथ से भी आप तकिया बना सकते हैं। ठीक है। इस प्रकार लेटे रहेंगे तो देखेंगे 30 सेकंड से लेकर 2 मिनट के अंदर, किसी का थोड़ा ज़्यादा समय लगता है, बाया नासिका बुझा बुझा हो जाएगा, दाहिना नासिका खुल जाएगा। ठीक है। अब दाहिना नासिका खुल गया है, कैसे पता लगेगा। दाहिना नासिका को बंद कीजिए अंगूठा से, फिर बाया नासिका से श्वास भरिए, छोड़िए। ठीक है। फिर उसी प्रकार बाया नासिका को बंद कीजिए, दाहिना नासिका से श्वास भरे और छोड़े लंबा गहरा। तो देखेंगे जे आपका दाहिना नासिका अगर फ्री है, बाया नासिका बुझा बुझा है, तो आपको अनुमान हो जाएगा मेरा दाहिना नासिका चल रहा है, अर्थात बाएं कारबोट लेने से दाहिना नासिका चलना प्रारंभ हो जाता है 30 सेकंड से लेकर 2 मिनट के अंदर अंदर। ठीक है। किसी का थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लेता है।
तो अगर आपको निद्रा आ जाता है, आप नींद में चले जाइए। आप इस स्थिति में विश्राम लीजिए सर्दी जुकाम के समय, ठीक है। खाना खाने के बाद ऐसा लेटिए तो आपका सूर्य सर उदय होगी और इससे आपको सर्दी जुकाम से राहत मिलेगी, श्वास प्रश्वास की तकलीफ से राहत मिलेगी, सिर भारी से राहत मिलेगी, आँखों से जो पानी आ रहा था उससे भी आपको राहत मिलेगी, श्वास प्रश्वास लेते समय जो फेफड़े से सरसराहट की आवाज़ हो रहा था उससे भी आपको राहत मिलेगी, ठीक है। धीरे से वापस आ जाए। इसी तरीके से आप बायां कारबोट लेटकर सर्दी जुकाम से राहत पा सकते हैं। नमस्कार।